सर्दियों में बार बार कोल्ड और कफ हो रहा है। ये 4 आसान घरेलू रेमेडी आपको जरूर बचाएंगी। पहला उपाय, 1 चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद दिन में 2 बार ले, तुरंत राहत। दूसरा, तुलसी, काली मिर्च और लौंग का काढ़ा, गला साफ और कफ कम। तीसरा, गर्म पानी की भाप 2-3 मिनट, नाक और कफ दोनों खुल जाएंगे। चौथा, सोने से पहले हल्दी वाला गर्म दूध, इम्यूनिटी स्ट्रांग। इन रेमेडीज को अपनाओ और सर्दियों का मजा बिना कोल्ड कफ के उठाओ। फॉलो फॉर मोर हेल्थ टिप्स।